नमस्कार। देchu चैनल पर आपका स्वागत है। बात करते हैं राजस्थान मौसम के बारे में। अगले 24 घंटों तक कैसा रहेगा राजस्थान क्षेत्र का मौसम। तो अगले 24 घंटों में देखा जाए राजस्थान के कई क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी जगहों पर मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। लेकिन आज पश्चिमी क्षेत्र में देखा जाए जोधपुर है, जैसलमेर है, कुछ बाड़मेर के क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर हल्की से मध्यम, कुछ क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। लेकिन कल भी देखा जाए तो लगभग 12-13 जून से लगाकर आज 14 जून तक देखा जाए राजस्थान के कई क्षेत्रों में हल्की से मध्यम, कुछ क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी तेज बारिश देखने को मिली है। अगर 14 जून की बात की जाए तो कई क्षेत्रों में देखा जाए तो मध्यम से तेज बारिश हुई है। जयपुर के आसपास क्षेत्र हैं, दौसा, भरतपुर, धौलपुर, करौली, टोंक, बूंदी, कोटा, बारा, झालावाड़ के क्षेत्रों में, कुछ बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़ के क्षेत्रों में शुरू हुए। इन क्षेत्रों में देखा जाए बीकानेर के क्षेत्र में देखा जाए 14 जून को काफ़ी जगहों पर मध्यम से तेज बारिश हुई है। लेकिन अगले 24 घंटों में देखा जाए तो जिले राजस्थान के कई जिलों में देखा जाए काफ़ी जगहों पर मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। लेकिन आज जैसलमेर, जोधपुर के कई क्षेत्रों में देखा जाए अगले 24 घंटों तक काफ़ी जगहों पर मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। बाड़मेर के उच्चतर सम्मेलन रहेंगे जो जोधपुर जैसलमेर के सटे हुए क्षेत्र हैं, उन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर मेघ गर्जन के साथ हल्की बारिश होने की संभावना रहेगी अगले 24 घंटों में। तो सबसे पहले राजस्थान के पश्चिमी क्षेत्र की बात कर लेते हैं। अगले 24 घंटों तक कैसा रहेगा मौसम। यहाँ पर देखा जाए जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, जालौर, सिरोही के पालिम क्षेत्र में देखा जाए काफ़ी जगहों पर आज दोपहर के बाद में बादल की आवाज़ बढ़ी की और काफ़ी जगहों पर मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। गंगानगर से लगाकर गंगानगर है, हनुमानगढ़ है, चूरू है, बीकानेर, जोधपुर, जैसलमेर, नागौर, लगभग देखा जाए उत्तर पश्चिम क्षेत्र हैं और पश्चिमी क्षेत्रों में देखा जाए लंबे दायरे में बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी। जैसलमेर में देखा जाए तो कई क्षेत्रों में देखा जाए अगले 24 घंटों तक काफ़ी जगहों पर मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। जैसलमेर के पश्चिमी क्षेत्र से लगाकर जैसलमेर शहर से लगाकर सम के आसपास क्षेत्र है, जो बाड़मेर से सटे हुए क्षेत्र हैं, उन क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी जगहों पर हल्की से मध्यम, कुछ क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। तन्नौट माता के मंदिर के आसपास क्षेत्र है, रामगढ़, मोहनगढ़, अर्जुन गांव के आसपास क्षेत्र हैं और जो पश्चिमी क्षेत्र रसांदन के आसपास क्षेत्र हैं, लाठी हैं और जो रामदेवरा, पोखरण के आसपास क्षेत्र हैं, बीकानेर के सटे हुए क्षेत्र हैं, उन क्षेत्रों में देखा जाए जैसलमेर के कई क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी जगहों पर मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना रहेगी अगले 24 घंटों तक। और बीकानेर के कई क्षेत्रों में देखा जाता है दोपहर के बाद में काफ़ी तेज़ बारिश की संभावना बन रही है। बीकानेर शहर से लगाकर जो खजुआला के आसपास क्षेत्र है, रचितपुरा है, देशनोक के आसपास क्षेत्र है, नौका के आसपास क्षेत्र में देखा जाए काफ़ी जगह, पुगल के आसपास क्षेत्र में देखा जाए काफ़ी मध्यम से तेज़ बारिश होने की संभावना है। ज़्यादातर बीकानेर शुरू के सटे हुए क्षेत्र हैं, उन क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी जगहों पर मध्यम से तेज़ बारिश होने की संभावना रहेगी। जोधपुर के पश्चिमी क्षेत्रों में देखा जाए तो काफ़ी जगहों पर मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। फलोदी के आसपास क्षेत्र है, लौट है, देचू है, बारूटेकरा के आसपास क्षेत्र हैं और बीकानेर, फलोदी से लगाकर बीकानेर के सटे हुए क्षेत्र तक देखा जाए कई क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी जगहों पर मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। जो शेरगढ़ के आसपास क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी जगहों पर मेघ गर्जन के साथ हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना रहेगी अगुलाई, बालेश्वर के आसपास क्षेत्र में। और उत्तर पूर्व क्षेत्रों की बात की जाए तो साडी है, ओसिया के आसपास क्षेत्र है, के आसपास क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी जगहों पर मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। जोधपुर के पूर्वी भागों में देखा जाए भोपालगढ़, पिपराड़ शहर के आसपास क्षेत्र है, लूणी, बिल्लाड़ के आसपास क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी जगहों पर मध्यम से तेज हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना रहेगी। और बाड़मेर क्षेत्रों की बात की जाए, बाड़मेर के ज़्यादातर जोधपुर और जैसलमेर के सटे हुए क्षेत्र हैं, उन क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी जगहों पर हल्की सी मेघ गर्जन के साथ हल्की सी मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना रहेगी। जो उंडू के आसपास क्षेत्र हैं, कुछ बालोतर के आसपास मेघ गर्जन के साथ हल्की बारिश होने की संभावना है। लेकिन 16 जून से बाद में देखा जाए बाड़मेर के कई क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। पाली के क्षेत्र में देखा जाए पाली के कुछ एक क्षेत्र पर, जोधपुर पाली के सटे हुए क्षेत्र, उन क्षेत्रों में देखा जाए कहीं के एक कुछ जगह पर मेघ गर्जन के साथ हल्की बारिश होने की संभावना रहेगी। और जालौर सिरोही के क्षेत्रों में देखा जाए तो जालौर के कई क्षेत्रों में जो जालौर है, बाड़मेर के सटे हुए क्षेत्र हैं, उन क्षेत्रों में देखा जाए अगले 24 घंटों में हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना रहेगी। उसके बाद बात करते हैं दक्षिण पूर्व क्षेत्रों की। दक्षिण पूर्व क्षेत्र में देखा जाए आज भी काफ़ी जगहों पर हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना रहेगी। लेकिन अगले 24-27 घंटों के बाद देखा जाए इन क्षेत्रों में काफ़ी थोड़ी सी बारिश में बढ़ोतरी होने की संभावना रहेगी। यहाँ पर देखा जाए डूंगरपुर, बांसवाड़ा, उदयपुर, प्रतापगढ़, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़, भीलवाड़ा के आसपास क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी जगहों पर हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना रहेगी। अगले 24 घंटों के दौरान देखा जाए उदयपुर के कई क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी जगहों पर हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना रहेगी। प्रतापगढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा के क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी जगहों पर मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना रहेगी। और जो झालावाड़ा है, कोटा, बारा, बूंदी, भीलवाड़ा के क्षेत्रों में देखा जाए कुछ एक क्षेत्रों पर हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना रहेगी। और झालावाड़ है, कोटा के क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर मेघ गर्जन के साथ हल्की बारिश होने की संभावना रहेगी। लेकिन 16 जून को देखा जाए इन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर मध्यम से तेज बारिश की गतिविधियाँ जो काफ़ी जगहों पर देखने मिलेगी।
उसके बाद बात करते हैं उत्तर पूर्वी क्षेत्र के। उत्तर पूर्वी क्षेत्र में देखा जाए दोपहर के बाद में काफ़ी जगहों पर मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। कल भी देखा 14 जून को इन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर मध्यम से तेज बारिश हुई है। यहाँ पर देखा जाए अजमेर, टोंक, सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर, भरतपुर, दौसा, जयपुर, सीकर, झुंझुनू, अलवर के क्षेत्रों में देखा जाए दोपहर के बाद में कई क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी जगह पर मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। ज़्यादातर क्षेत्रों में खंड बारिश है, लेकिन तेज अंधड़ के साथ बारिश होने की संभावना रहेगी। ज़्यादातर अजमेर है, टोंक है, सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर, भरतपुर, दौसा, जयपुर के क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी जगहों पर तेज अंधड़ की गतिविधियाँ काफ़ी जगहों पर देखने मिलेगी। और मेघ गर्जन के साथ हल्की से मध्यम कुछ क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी तेज बारिश अगले 24 घंटों तक देखने मिलेगी। लेकिन अगले 24 से 36 घंटों के अंदर देखा जाए तो जो सीकर हैं, कुछ अलवर के क्षेत्र हैं, जयपुर के क्षेत्र हैं, झुंझुनू के क्षेत्र में देखा जाए काफ़ी जगहों पर मध्यम से तेज, कुछ क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी मूसलाधार बारिश होने की संभावना रहेगी। उसके बाद बात करते हैं उत्तर पश्चिम क्षेत्र के। उत्तर पश्चिम क्षेत्र में देखा जाए काफ़ी जगहों पर मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना रहेगी अगले 24 घंटों तक। यहाँ पर देखा जाए गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, बीकानेर के क्षेत्र में, झुंझुनू है, कुछ नागौर के क्षेत्र में देखा जाए काफ़ी जगहों पर मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। और गंगानगर के कई क्षेत्रों में देखा जाए दोपहर के बाद में 15 जून को दोपहर के बाद में देखा जाए गंगानगर के कई क्षेत्रों में मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। हनुमानगढ़ के क्षेत्र में देखा जाए काफ़ी जगह पर मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। और चूरू है, बीकानेर के सटे हुए क्षेत्र, उन क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी जगह पर मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। झुंझुनू है, सीकर, इन क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी जगहों पर हल्की से मध्यम, कुछ क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी तेज बारिश होने की संभावना रहेगी। और नागौर के कई क्षेत्रों में देखा जाए अगले 24 घंटों में लगातार बारिश की गतिविधियाँ जारी रहने की संभावना। लगभग नागौर के सभी क्षेत्रों में देखा जाए मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना रहेगी अगले 24 घंटों में। तो आज के मौसम समाचार इतना ही।